हे गाइस, टुडे वी आर मेकिंग इंस्टेंट पिज़्ज़ा बाइट्स और उसके लिए लिया है हमने बॉइल्ड स्वीट कॉर्न, चॉप्ड अनियन, चॉप्ड टमाटोज एंड कैप्सिकम। थोड़ी सी डाल लेंगे मेयो और पिज़्ज़ा पास्ता सॉस, ब्लैक पेपर पाउडर, सीजनिंग एंड चिली फ्लेक्स डाल के, सॉल्ट डाल के मिक्स कर लेना एंड टॉप इट विथ लॉट्स ऑफ ग्रेटेड चीज़। आई एम यूजिंग प्रोसेस चीज़, यू कैन यूज़ वॉट एवर यू हैव। और इसको माइक्रोवेव कर लेना फॉर 1 मिनट। अब लिया है हमने पोटैटो बिस्किट्स, उस पर डाल देंगे मिक्सचर एंड बस एंजॉय करेंगे।